हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ मोमोज़ की रेसिपी शेयर करूंगी, वेज मोमोज़ की। मैं इसे बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी, तो बहुत ही इजी ये बनकर तैयार हो जाता है। तो आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही टेस्टी और यमी ये बनकर तैयार होती है और बच्चों बड़ों सभी को बहुत पसंद आती है। तो आइए देखते हैं वेज मोमोज़ बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। इसे बनाने के लिए मैंने 1 कप मैदा लिया है और आधा कप मैंने गेहूं का आटा लिया है। आप चाहे तो इसे खाली मैदे में या फिर गेहूं के आटे के साथ भी बना सकते हैं। और नमक मैंने 1 टीस्पून लिया है। आधा मैं स्टफिंग में यूज़ करूंगी और आधा मैं डो में इस्तेमाल करूंगी। 1 पिंच मैंने खाने वाला मीठा सोडा लिया है और 1 टीस्पून मैंने वेजिटेबल ऑयल लिया है। और स्टफिंग के लिए मैंने कुछ सब्जियां ली हैं। इसमें मैंने 2 कप पत्ता गोभी लिया है। इसे बहुत ही ज़्यादा बारीक मैंने कट कर लिया है। और 1/2 कप मैंने फूल गोभी लिया है, इसे मैंने ग्रेट कर लिया है। और 1/4 कप मैंने शिमला मिर्च ली है, इसे भी मैंने बहुत ही ज़्यादा बारीक कट कर लिया है। और 6 से 7 मैंने हरी मिर्च ली है, इसे भी मैंने बारीक कट कर लिया है। तो आइए देखते हैं वेज मोमो कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम इसका डो तैयार करेंगे। डो तैयार करने के लिए मैंने एक बोल लिया है, उसमें हम मैदा ऐड कर देंगे, गेहूं का आटा ऐड कर देंगे और मीठा सोडा ऐड कर देंगे। और इन तीनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें जो मैंने 1 टीस्पून नमक लिया था, उसमें 1/2 टीस्पून नमक हम इसमें ऐड कर देंगे डो में। और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। डो बहुत सॉफ्ट होना चाहिए। ये मैंने एक डो तैयार कर लिया है। हम इसको थोड़ा सा फैला देंगे और जो मैंने 1 टीस्पून वेजिटेबल ऑयल लिया था उसे डाल देंगे। और इसे हम अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे कि डो के साथ तेल अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, अच्छी तरह से अब्जर्व हो जाए। इसमें अच्छी तरह से मसलते हुए हम इसे मिक्स करेंगे। ये हमारा तेल अच्छी तरह से डो में अब्जर्व हो गया, बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। ये हमारा सॉफ्ट सा डो तैयार हो गया है। और इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे इसके ऊपर और इसे 15 से 20 मिनट के लिए ढककर रख देंगे और अपनी स्टफिंग की तैयारी करेंगे। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने गैस पर एक पैन रखा है। जब पैन गर्म हो जाएगा तो उसमें हम 1 टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे। और जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें हरी मिर्च डाल देंगे जो मैंने बारीक कट करके रखी थी, और इसे भून लेंगे। ये हमारी हरी मिर्च भुन गई है। अब इसमें शिमला मिर्च ऐड कर देंगे जो मैंने बारीक कट करके रखी थी, और इसे भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। गैस की फ्लेम हम हाई रखेंगे, हाई फ्लेम पर हम इसे भूनेंगे। अब हम इसमें फूल गोभी ऐड कर देंगे और इन दोनों चीज़ों को हम हाई फ्लेम पर 1 मिनट तक भून लेंगे। ये हमारी फूल गोभी और शिमला मिर्च को भूनते हुए 1 मिनट हो गया है। अब हम इसमें पत्ता गोभी ऐड कर देंगे और हाई फ्लेम पर हम इन तीनों चीज़ों को 2 मिनट तक अच्छी तरह से भून लेंगे। और इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे, 1/2 टीस्पून नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हाई फ्लेम पर हम इसे 2 मिनट तक अच्छी तरह से भून लेंगे। उसके बाद हम गैस की फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे ढककर 2 से 3 मिनट तक कुक करेंगे। हमें इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है, हमें इसे इतना ही कुक करना है कि सब्ज़ी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए और क्रंच बना रहे सब्जियों का। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है हमें इसे। और ये हम इसे हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से भून लेंगे जिसमें से थोड़ा सा भी जो पानी है वो सूख जाए। ये हमारी स्टफिंग अच्छी तरह से रेडी है, सारा पानी इसका सूख गया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये मैंने स्टफिंग को एक प्लेट में निकाल लिया है। हमारा डो रेडी है। थोड़ा सा मैंने मैदा लिया हुआ है, ज़रूरत के हिसाब से हम इसे यूज़ करेंगे। अब हम आटे का एक छोटा सा पोर्शन लेंगे और इसे पूरी के शेप में बेल लेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, बीच में थोड़ा सा मोटा होना चाहिए और साइड इसकी बहुत ज़्यादा पतली होनी चाहिए। साइड पे ज़्यादा बेलेंगे हम इसे, बीच में थोड़ा सा मोटा रखेंगे। ये देखिए मैंने इसको इस तरह से बेल लिया है। साइड पतली है और बीच में हल्का सा मोटा है ये। और ऐसे ही हम सारी पूरियों को बना लेंगे। ये मैंने सारी पूरियों को बेल लिया है। अब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। और ये स्टफिंग को मैं मोमो को सील करने के लिए मैंने 1 टेबलस्पून ऑयल में 1 टेबलस्पून पानी मिक्स किया है। इससे हम अपने मोमो को सील करेंगे।
और हमारी स्टफिंग ठंडी हो गई है। अब हम एक पूरी लेंगे। मैं यहाँ पर आपको 3 शेप में मोमोज़ बनाना बताऊँगी। वैसे तो बहुत सारे शेप बनते हैं, लेकिन आज मैं आपको 3 शेप बताऊँगी। तो उसके लिए मैंने पहले एक पूरी ले ली है, उसमें हम 1 टेबलस्पून भरकर स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वैसे इसमें जितनी ज़्यादा स्टफिंग भरते हैं उतना अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसमें एक साइड में ये तेल और पानी का घोल लगा देंगे और इसमें हम प्लेट्स बनाएंगे। इसके हाफ में अच्छी तरह से हम इसमें प्लेट्स बना लेंगे। ये देखिए मैंने इस तरह से हाफ में प्लेट्स बना ली हैं। अब बाकी बचे हुए एरिया में हम पानी और तेल का घोल लगाएंगे। उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से सील कर देंगे। ये हमारा मोमो का एक शेप रेडी है। देखिए कितना अच्छा बनकर तैयार हो गया है। अब हम दूसरा शेप बनाएंगे। उसके लिए मैंने फिर से एक पूरी ली है, उसमें हम 1 टेबलस्पून भरकर स्टफिंग डाल देंगे और हम इसके साइड में इसको ऑयल और पानी का घोल लगा देंगे और इसे गुजिया के शेप में फ़ोल्ड कर देंगे। जैसे हम गुजिया फ़ोल्ड करते हैं वैसे ही हम इसको फ़ोल्ड कर देंगे और अच्छी तरह से हम इसे सील कर देंगे। उसके बाद हम इसके कॉर्नर्स पे पानी और तेल का घोल लगाएंगे और कॉर्नर्स को आपस में चिपका देंगे। तो हमारा ये मोमो का दूसरा शेप रेडी हो गया है। अब हम इसका तीसरा शेप बनाएंगे। इसके लिए मैंने फिर से एक पूरी ली है और उसमें 1 टेबलस्पून भरकर हम स्टफिंग डाल देंगे। उसके बाद हम इसके चारों तरफ पानी और तेल का घोल लगा देंगे अच्छी तरह से। और जैसे मैंने पहले मोमो में प्लीट्स बनाए थे वैसे ही हम इसको सारे प्लीट्स बना लेंगे और सब एक जगह इकट्ठा कर देंगे। उसके बाद हम इसको हल्का सा टर्न कर देंगे, गोल घुमा देंगे और हल्का सा प्रेस करेंगे। ये हमारा तीसरा शेप भी रेडी हो गया है। तीनों शेप बहुत ही आसान है बनाना और बहुत ही देखने में सुंदर लगते हैं। तो आप इसमें से जो भी शेप आपको पसंद आए आप बना लीजिए, या आप सारे शेप भी बना सकते हैं। मैंने सारे शेप बना लिए हैं। अब हम इन्हें स्टीम करेंगे। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप उसमें स्टीम कर लीजिए और अगर आपके पास नहीं है तो आप मेरी तरह DIY स्टीमर भी बना सकते हैं। उसके लिए मैंने एक भगोने में 1 लीटर पानी लिया है। जब हमारा पानी गर्म हो जाएगा तो मेरे पास इस तरह की एक छन्नी है, उसे हम इस भगोने के ऊपर रख देंगे। अगर आपके पास छोटी छन्नी है तो आप छोटा भगोना ले लीजिए। मेरी छन्नी बड़ी थी इसलिए मैंने बड़ा भगोना लिया है। अब हम इसके जो मैंने छन्नी ली है उसको ऑयल से ग्रीस कर देंगे। अच्छी तरह से चारों तरफ हम इसमें ऑयल लगा देंगे, जिससे जब हम इसमें मोमो को स्टीम करें तो वो चिपके नहीं। अच्छी तरह से हम चारों तरफ इसमें ऑयल लगा देंगे और फिर जो मैंने मोमो को स्टफिंग करके रेडी किया है उसको हम इसमें रख देंगे। थोड़ा थोड़ा स्पेस देंगे जिससे ये स्टीम होने के बाद थोड़ी फूल जाती हैं, तो उसके लिए हम इसमें थोड़ा सा स्पेस देकर इसे रखेंगे। और अब हम इसे हाई फ्लेम पर ही स्टीम करेंगे और इसे हम एक लिड से ढक देंगे और ढककर हम इसे 15 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर स्टीम कर लेंगे। ये हमारे मोमो को स्टीम होते हुए 15 मिनट हो गए हैं। अच्छी तरह से स्टीम हो गया है। ये हमारा टेस्टी मोमो रेडी है सर्व करने के लिए। बहुत ही जल्दी बहुत ही आसान तरीके से ये बनकर तैयार होता है, तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए कितना अच्छा ये बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही आसान है इसे बनाना, तो आप इसे एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करें। ये मैंने मोमो को एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसे सर्व करते हैं और गैस की फ्लेम ऑफ कर देते हैं। आइए इसे सर्व करते हैं। ये हमारा टेस्टी डिलीशियस मोमोज़ बनकर रेडी हो गया है। बहुत ही आसान है इसे बनाना, तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें। गर्मा गर्म मोमो को आप मोमो की चटनी के साथ सर्व करिए। मोमो की चटनी मेरे चैनल पर है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से देखना चाहें तो देख सकते हैं। अगर आप रेडीमेड लेना चाहें तो रेडीमेड भी ले सकते हैं। तो इस मोमो को आप चटनी के साथ एंजॉय करिए। मेरी रेसिपी को लाइक करिए और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे एक बार सब्सक्राइब ज़रूर करिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो।